बनाता नहीं हूँ। इस वाले में चल पहले तो ये बना ले, आते टाइम बना लिया इसमें। चालू कर दिया। हाँ, एक तो ऐसे ही बना लूँगा छोटे से के लिए, ये डाल दूँगा ना। वैसे वीडियो बनाने के लिए बहुत बढ़िया है गाड़ी। देखो कितनी लंबी वीडियो बनती है। हैं? पीरा गाड़ी से हो गया ना, पीरा गाड़ी से हाँ। चलने दे, जहाँ तक चलना है चलना है। कैमरा तो पूरा चल जाएगा 100% है पूरी। और वीडियो देखो क्या मस्त लग रही है। हमने एक ऐसी वीडियो बनाई थी, चाचा हम दोनों गए थे ना, ड्यूल कैमरा ऑन करके गाना गा रहे हैं, वीडियो चल रही है आगे का रोड और एक साइड में गाना बन रहा है। वो तो इससे बना देंगे। ऐसे इसमें तो गाने भी रिकॉर्ड होंगे, सही है। एक तो अपनी गली में जिसके घर में चूहा निकल जाता है ना, तो रोड पे छोड़ देते हैं, नहीं कहीं दूर छोड़ के आओ पार्क में। रोड भैया मैं पीछे प्लॉट में छोड़ के आता हूँ। नहीं तू प्लॉट में छोड़ के आया, मैंने एक को देखा गली से बाहर निकला, घर के पास ही छोड़ दिया किसी के, और वो उसके घर में घुस गया। मेरे को लग रहा है हमारी पूरी वीडियो में ये गाड़ी आएगी। ऐसा नहीं होगा। इस वाले ये क्या रुके यार आप? हाँ भैया खुद तोड़ के चलते हैं। देख नहीं रहे? वो तो रोका नहीं है। तो हमारे यहाँ रूल इनों को देख के तो ठीक है। इनके लिए सब रूल तैयार है हमारे। पता है क्या गाड़ी में चूहे क्यों आते हैं? खाने पीने की चीज इसमें नहीं रखनी चाहिए। हाँ जैसे कोई अगर चॉकलेट छोड़ दिया, चिप्स छोड़ दिया, खुला पैकेट, खुला तो नहीं छोड़ना चाहिए भैया, खुला है। इससे पता भी चल जाएगा हम सदर कितनी देर में पहुंच सकते हैं। पीरा गाड़ी से हम निकले ना, पीरा गाड़ी से। हाँ सीधा से कट में जाते हैं। सीधा ही चलेंगे। नया फोन है कि एप्पल का है? एप्पल है। तभी कैमरा इतना अच्छा है। ये भैया कैमरा तो मेरा इसका ही अच्छा है। जो हमारे साफ कर दो ना। टेम्पर्ड नहीं मिलते आजकल ढंग के। पहले जो 50 वाला टेम्पर्ड आता था सिंपल, वो बड़ा अच्छा होता था। इसमें तो यार बहुत ज्यादा जीबी भर जाएगा वीडियो का। कोई नहीं, भरने दो, पूरा स्टोरेज है। देखते हैं कितने MB की वीडियो बनती है ना। पीरा गाड़ी से सदर यार। हाँ देख ली दूंगा पीला गाड़ी सदर। अभी इतनी वीडियो डालेंगे। पूरी डाल दूँ मैं।
लगाता है फेस के लिए और पूरी कैप्चर होती है उसकी। वो चीज में भी आ रहा है ना, कैमरा तो इसका भी अच्छा है। अरे मेरा फोन तो चिंकी ने छत से गिरा दिया ना नीचे, वो फोन तो खराब हो गया, पड़ा हुआ है, ऐसे ठीक ही नहीं होगा। दूसरा ले लिया वाला हैं? अब तो दूसरा चला रहा है। ये दूसरा ही तो लिया है, अब मैंने महंगा फोन ले लिया है इसलिए। अच्छा लूँगा बाद में, अभी नहीं। और जब तक चल रहा है चलाओ, है ना। मेरी सैलरी आ जाएगी तब देखूंगा मैं भी। फोन तो नहीं देखूंगा फिलहाल, फोन क्या करेगा, फोन तो तेरे पास है। 2 फोन आई। और क्या, अगर फोन में ये यूएस देखता हूँ ना आईफोन तो दूसरा देखता हूँ, वरना नहीं। टैब का पता करियो यार, किसी 1-2 दिन के लिए टैब का चाहिए। कहीं से भी दिलवा दे ऐसे ही, बस 1-2 दिन के लिए बस। टैब का तुमने भी याद दिलाया। है इससे पूछता हूँ अगर इस पे पड़ा हो तो। बोल दे इसको, बोल दे कहीं से भी मिल जाए, 1-2 दिन के लिए बस चाहिए ऐसे। कौन सा टैब होगा, आईपैड वगैरह? आईपैड तो नहीं होगा, इतने महंगे तो नहीं है भैया। पूछ के देख। ऑनलाइन वीडियो डालनी है ना तो हमें टैब की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, पता क्यों? हेलो और देव, क्या हाल चाल? ठीक है सर। busy है। कल बाद में कुछ। बात नहीं रहता ना अच्छे प्यार। हाँ अभी दे रहा तो अभी नहीं लेते हैं। अगर होगा तो अभी बता देगा, नहीं तो चले अब काम नहीं होगा तो इसका। मेरे को नहीं लगता आधे घंटे की वीडियो में स्टोरेज भरेगा ये। देखते हैं, एप्पल है ना। आगे की तरफ होती ना गाड़ी 5 तो मिनट बता, है ना। देखते कितने गाड़ी कैप्चर करता है ये। 0.5 कर दे 1x से। 1.5 में ना वीडियो कम तो हो जाती है मगर पिक्सल खराब हो जाते हैं। है? लोग जो ये लगवाते हैं यही कवर करता है पूरा, है ना। हाँ ऐसा ना अधिकतर चीजें ना कंपनी वालों को ही देनी चाहिए यार, इतनी सी गाड़ी ले रहे हैं लोग हैं, और फ्री में देनी चाहिए नहीं। एक रेड लाइट मिल जाती है ना तो जगह जगह रेड लाइट ही मिलती है। अभी हमारी चौथी है ना, चौथी है ना ये। लोग तब वो तो हमने पार कर दी थी ऐसी। हाँ, एक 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 ही तो खरीदे जो पुलिस वाले ने खरीदी था, हमने खरीदी थी। 8 मिनट में हम यहाँ पहुँचे हैं। वहाँ पे मादी को 8 मिनट नहीं, वो बाद अपने घर से निकले तो टाइम भी लगा था। 10 मिनट और जोड़ लो, 18 मिनट है ना। घर से निकलने में टाइम लगा है, ये तो खाली मिला है। आधे टाइम से वीडियो बनेगी तब पता चलेगा कितना टाइम लगता है। हाँ आधे टाइम तो खाली मिल सकता है ऐसे। पहले टाइम पे तो बहुत लग रहा है, ये तो अच्छा है। वॉल्यूम बढ़ाएगा तो बढ़ा देगा। हम ना रहे
जी है वो रिलीज करनी है ना, उन्होंने दोनों मूवी एक साथ लेके चल रहे हैं ना। एक साथ बना दिया था ताकि वरना- क्रेज खत्म ना हो। अप्रैल तक चलेगा, फिर अप्रैल में वो रिलीज और फिर अगली मूवी में दिखाया कि इसके पीछे कौन था, रहमान डकैत के पीछे दाऊद था, उसामा बिन लादेन था, कौन था पता नहीं। लेकिन तब भी यार अपने देश को छोड़ के कहीं और जाना ऐसे है ना। उनके पीछे कोई होता नहीं है ना, तो इसलिए चले जाते हैं, क्या करना है। मरना तो वैसे भी है, चाहे फांसी हो रही हो, है ना। वो देखा है तुमने, मुंह पे वो लगा देता है पिंची। वो देख एक वेब सीरीज है सारे जहां से अच्छा, वो देखिए। वो भी रियल मूवी है, रियल स्टोरी के ऊपर बनती है। लॉक से निकालोगे अंदर से सीधा लेंगे ऊपर। वाली है 14 मिनट में पहुंच गए यहाँ पे। अगर 8 बजे निकलोगे तो 10 बजे तक घर पे होते, 10 साढ़े 10 नहीं। आराम से। मैं तो 9 से 10 बजे तो घर ही आया हूँ। अरे मुझे ये बताओ ना, AI का कहाँ से मिलेगा? ऑनलाइन तो मिल नहीं रहा। कोर्स करना है तो ट्यूशन में भी कराते हैं। ऑनलाइन बताओ, ट्यूशन जाने का टाइम नहीं है। देखना पड़ेगा। चल करके बताना। अगर लिंक्डइन पे आता हो तो मैं वहाँ से लूँ क्लास। ट्यूशन वगैरह वाले तो ज़्यादा चार्ज करते हैं, बहुत ज़्यादा। 3000 रुपये 4000 रुपये पर मंथ। बैरिकेडिंग करनी है। कोई है ही नहीं, बस लगा के चले गए नहीं, ये साइड में। मेरे साइड में। हाँ, देखा नहीं था बस। 26 जनवरी आ रही है तो चेक नहीं चलेगी, है ना। आगे ही नहीं है, 20 तारीख के बाद से देखना।
सही रहता। मीरागढ़ी से 18 मिनट लगे हमें यहाँ पे आने में। वही तो कह रहा हूँ, एक आधा मिनट हमारा बत्ती ने खा लिया हुआ। तुम्हारी तरफ ही आएगी अभी। मैं नहीं देखता था, मैं नहीं देखता। तो बत्ती भी इतनी तगड़ी है ना। बोल दे। अरे नहीं है। एक ऐसी है तो डांस तेरे को देख रही है, बुला रही है बाहर। बस राम राम यूँ कर दो ना। हाँ नहीं देख तो तेरे अपने भी ना। मैं तो हाथ जोड़ हमारी इसमें क्या करते हैं, छेड़ने लग जाते हैं लोग। भैया वो क्या है। अरे ये देखना। मिल गए, हाथ जोड़ दो, कुछ नहीं करते वो। बहुत बढ़िया। ये एक चीज बताओ, इन्हों में अच्छी है, कुछ में अच्छी है, सारों की नहीं। कुछ जबरदस्ती करते हैं। और क्या? ठीक है, यूं हाथ जोड़ दो, सीधा चलते हो। ठीक है, अब थोड़ी देर में सदर का व्यू दिखाएंगे आपको। क्या दिखाएगा? सदर का व्यू। हाँ। ये देखो इनका काम। इतनी देर से ये होता है तब तो नहीं बढ़ते हैं। हाँ तो ऐसे ना तो ये लोग भी चले आते हैं, यहाँ पे बैठे होंगे, चाय में पीने होंगे, है ना? ये जब डंडा पड़ेगा तब जाके देखना, बहुत खतरनाक चेकिंग करेंगे। अभी करेंगे 23-24 तारीख से। पर्ची काटने गए थे। कौन सी पर्ची? हैं? कौन सी पर्ची? वो काट रहे थे ना चलने की। इसकी? चलने की। मैं तो नहीं गया था। अरे वो काट रहे ना अपने पापा उसके। पापा काट रहे होंगे, हाँ। ऐड भी तो ऐसा बनवाते हैं ना कि इसमें लिखने में भी पता नहीं सब मिट जा रहा है। अरे तो उसके अकॉर्डिंग पेन भी तो लो यार। मुलायम पे वो कर रखते हैं, मुलायम पर्ची है। वही तो सिंपल पैड बनाना चाहिए, उसमें लिखने में भी सही हो, सब कुछ हो। देखो परमानेंट मार्क कर लो, फिर उससे चलेगा। पतला वाला है पतला वाला मार कर दो, काटो, काटने में झंझट ही। ना ना, रोड वोड का काम चल रहा है। हाँ, ये है ना,
Get safe, kid friendly furniture on rent. कहाँ जा रहे हो अभी? यहाँ पे पेट्रोल पंप है। यहाँ पे? ये कौन सा है? पता नहीं। इसमें सीएनजी है? दिखता नहीं। है सीएनजी है। हाँ है सीएनजी। इस लाइन में उस लाइन में सीएनजी सीएनजी नहीं है। आदिदेव शंकरा आगे से तेरे जाप के बिना पेट्रोल तो पड़ा हुआ है। चले ये सांस किस तरह ये हम पेट्रोल पंप का व्यू देखने आए थे। तू ही जान क्या बुरा है लेकिन आगे है। आगे क्या अगले घंटे तो तेरे रास्ते पे मैं तो आँख मूंद के चला पता नहीं लोग क्यों क्रॉस करते हैं यार, ये इसकी समझ में नहीं आती लोग हैं। मतलब ग्रीन है तो नहीं करना चाहिए यार, कोई स्पीड में ही आ रहा उड़ा दिया तो। वही तो लेकिन इसी लाइन में आगे है, हैं? इसी लाइन में आगे है। आगे क्या रहा? नहीं तो सदर पहुंच जाएगी। मिलेगा तो ठीक है, नहीं तो कहीं और करवा लेंगे, जहाँ दिखेगा ना। बात चलते टाइम उधर करवा लेंगे ना। हम तो एक पॉइंट है, एक पॉइंट लास्ट वाला बहुत चलता है। बच्चे प्यार वाले से करवा लेंगे। बच्चे प्यार वाले कह रहा हूँ उधर से गाँव से कहने से पड़ता है। कोई मिलेगा भरवा लेंगे, क्या ये है क्या? सृष्टि के जन्म से भी पहले तेरा वास्ता ये जग रहे या ना रहे रहेगी तेरी आस्था क्या समय क्या इसके बस कैसे बगल से आ रही है, अच्छा लग रहा है। लेकिन साइड से जो व्यू आएगा ना, देखियो बस और इसका महानता ये महानता सीपियों की ओट में कह रहा भैया आगे गाड़ी करो। ये देखो, गाड़ी चल रही है कैसे गेम चल रहा है। मेरे मन में शंकर तू बसा है उस तरह मुझे भरम जो है मेरा था कभी नहीं मेरा अर्थ क्या निरर्थ क्या जो भी है सभी तेरा 10:09 निकले थे हम घर से। तेरे सामने साढ़े नौ निकले थे ना? झुका मेरे सर पे हाथ रख तेरा लेकिन ये रूट से है सही है यार, खाली मिल रहा है पूरा। पूरा खाली। एक और रेड लाइट। अब ना ऐसे घूमेगा तो उसको कॉल कर दूंगा, भाई आ जा। तो आ भी जाएगा ना। ये बहुत लंबा गाना है भैया। 5 मिनट का गाना है। ये मैंने आज तक नहीं सुना। कौन सा है ये? सौदेबाजी कुछ अच्छा हो गया। कितनी बड़ी चॉकलेट है देखिए। अरे फालतू है। ऐसा ना ऊंचाई वाले जगह पे रेड लाइट दे देते हैं नहीं। यहाँ मेन है ना, चारों तरफ से गाड़ी आती है। अपना तो हॉर्न नहीं काम करता सही है। हाँ है बस ना। अभिषेक उनको बोल दे कि आ जाएंगे, क्या कहना है? बोल दे कि माल लेके आ गए, आ जाओ। स्पीकर में कर दे, मैं बोल देता हूँ।
नमस्ते अंकल जी। अंकल जी वो माल लेके आया था, आ जाते हैं बाहर। ठीक है, मैं भी बस 2 मिनट में पहुंच रहा हूँ। हाँ क्या चीज? नहीं बोरी नहीं अंकल जी, कार में है ना, तो बोरी इसमें नहीं है। आ जाइए, बोरी ले लीजिएगा, 20 पैकेट है टोटल। सही है ना, यही पहले कॉल करते बंद कर रहे है ना, यही सही है, कर दिया, सही है। अब आ जाएंगे आराम से, अपना पहुंचेंगे जब तक खड़ा है। पहुंच ही गए हैं। एक तो ये बगल में ना रोकने नहीं देते गाड़ी, कहते पार्किंग है, पार्किंग है। वही वाह, ऐसे सदर पहुंच रहा है ना, 45 मिनट बहुत है ना। पहुंच ही गए। हाँ 30 मिनट ये, 15 मिनट मान लो वहाँ से अपने घर से निकलने में टाइम लग जाता है। गलियां जाम बहुत होता है ना। अरे ये तो बड़ा बेकार है, माउंटेन का है ना पूरा, इसलिए यहाँ कोई बहसबाजी क्या करना है किसी, है ना। पुलिस वाले भी डरते हैं, इधर इकट्ठा हो जाते हैं सारे, तो क्या करें, माउंटेन ही है, पुलिस वाले अधिकतर। यहाँ पे भी तो मम्मी नहीं है। बाई चांस ही होगा कोई, है ना। तो वगैरह जैसे अपने दुकान खोल के बैठे हुए वो लोग होंगे, है ना, यही होगा। अब तो बड़े बड़े वो जानवर वानवर भी कटने लग गए ना, खाने पीने के लिए उनके। फिल्मिस्तान के आ जाओ गलियों में, खून की नदी बहती है। बहुत बेकार है। इलाका ही मुझे बेकार लगता है। एक दिन मनीष से हम दोनों ना ऐसे घूमते फिरते ना उधर साइड चले गए अंदर, वहाँ देख रहा यार जगह जगह बस चिकन मटन क्या क्या टांग रखा है, ये रखा है। हम वापस आ गए, हम सोचे तो समोसा से लेने जाएंगे, तो वहाँ क्या पता कि समोसे के अंदर मीट डाल के बना रखा है, वैसे कीमा टाइप का। वो कुछ नहीं होता, मंगलवार के दिन भी तो खाते हैं, सब दिन खाते हैं, मम्मी के लिए मंगलवार थोड़ी होता है। उनके लिए कुछ नहीं है, और एक फॉरेनर्स के लिए भी कुछ नहीं है, वो लोग मानते ही नहीं सब चीज़। तो ऐसे क्या पता है, मान लो अगले जन्म किसी का कहीं और हो जाए, है ना, कुछ नहीं पता होता। एनर्जी तो है, कहीं ना कहीं चली जाती है। ये भैया आज की सोचते कल की सोचते हमें ये चीज़ बहुत बढ़िया मान लो, चाहे वैसे मान लो। समझ ना, ये कहते हैं कि जो होगा देख लेंगे। हाँ, एक तो बच्चे इनके इतने हो जाते, कहते हैं अल्लाह की देन है, अल्लाह की खंडा अल्लाह दे रहा, अल्लाह है। एक एक मॉडल के 6-7 बच्चे होते हैं। हम पेशेंटों के नाम लिखते हैं ना, मोमडन जितने भी होते हैं 8 बंदों से कम तो होगा ही नहीं उसके